आप सभी का मेरे YouTube चैनल नया सवेरा नई राहें। मैं डॉक्टर इरफान। ऐसे लोग जो बीड़ी सिगरेट का नशा करते हैं उनको एक तरह की खांसी लगी रहती है। सुबह शाम या दिन में किसी भी वक्त जब खांसी आती है तो घड़ खड़खड़ करती रहती है और उनको एक तरह के गले में ऐसा अनुभव होता है कि जैसे वहाँ पे एक रेशा या बाल अटका हुआ है। जब वो बीड़ी सिगरेट पीते हैं तो वो लक्षण दूर हो जाता है। बहरहाल जो हो, बीड़ी सिगरेट पीने वाले को होने वाली खांसी में अर्जेंटम नाइट्रिकम दवा फ़ायदा करती है।